हेलो गाइस, आई एम कंचन। दिस इज़ कंचन किचन चैनल। आप सब कैसे हैं? आप देख रहे हो, आज मैं माइक से यूज़ कर रही हूँ। एक्चुअली मेरे आसपास बहुत सारा शोर आता है, तो इसलिए आज मैं माइक का यूज़ कर रही हूँ। देखते हैं कितना शोर कंट्रोल में होता है। चलिए, फर्स्ट ऑफ ऑल तो सबको थैंक यू जिन्होंने मुझे लाइक किया, सब्सक्राइब किया है, और वैसे साथ जो अपने अपना सहयोग दिया जिन्होंने, कमेंट अच्छे कमेंट्स के लिए थैंक यू। आज की रेसिपी हमारी है काढ़ा। आपने देखा होगा, सर्दी आ रही है, गर्मी जा रही है, इस दौरान बच्चे बहुत बीमार पड़ते हैं, बड़े भी बीमार पड़ते हैं, और जो दवाई होती है वो असर नहीं कर रही होती हैं। इसके लिए हम बताते हैं काढ़ा। काढ़ा आपने सुना होगा, हमसे काढ़े के नाम से पता चलता है कि वो काढ़ा कड़वा है, लेकिन मैं आपको आज इस रेसिपी दे रही हूँ ऐसी, जो कि काढ़ा मीठा रहेगा और खट्टा रहेगा। मतलब बड़े तो बड़े, छोटे भी बहुत पसंद करेंगे उस काढ़े को पीने से, और जैसे हमारी इम्यूनिटी है वो इंक्रीज़ होगी। चलिए हम लाते हैं काढ़ा। इसको हम वैसे लेमन टी भी कहते हैं, लेकिन ये लेमन टी वैसे नहीं है जो नॉर्मली होती है। आइए हम आपको सिखाते हैं काढ़ा। आप इसे सुबह शाम 3 दिन पीजिए। इसी से आपकी खांसी जुकाम बुखार में आराम मिल जाएगा और आप ठीक हो जाएंगे। चलिए हम आते हैं काढ़ा। दादियों का, दादी नानी का नुस्खा। दवाइयाँ जो होती हैं वो असर नहीं कर रही होती हैं, इसके लिए हम यूज़ करते हैं काढ़ा। काढ़े के नाम से पता चल रहा होता है कि काढ़ा जो है वो कड़वा होता है, पर जो हम काढ़ा बनाएंगे वो कड़वा नहीं होगा, वो मीठा होगा, खट्टा मीठा टाइप का, जो कि पीने में बहुत ही अच्छा लगेगा। आइए अब आते हैं हम काढ़ा। 1 चम्मच चाय पत्ती, कुछ बतासे, अजवाइन, सॉल्ट, लेमन, सौंफ, दालचीनी, 3 लौंग, 1 हरी इलायची, कुछ काली मिर्चें, अदरक का टुकड़ा, और 2 हमारे हैं तुलसी के पत्ते। अदरक को कूट लेंगे। ध्यान रखना, अदरक को कूटना है, काटना नहीं है। इसे कूट कर डालेंगे, इससे इसका रस अच्छा बनेगा, आएगा चाय में। और हम बनाएंगे चाय। देखिए हमने गैस पर रख दी है। इसमें हम डालेंगे हम पानी 1 कप, दो कप, 3 कप, 4 कप। इसको बॉईल होंगे हम देंगे अच्छी तरह से पहले। चलिए मिलते हैं इसको बॉईल होने पर। देख लिया हमने, अदरक कूट लिया और पत्ते जो है काट लिए हैं। इन्हें काटेंगे तो ही इनका रंग ज़्यादा अच्छा आएगा, तो इन्हें काटना ज़रूरी है। हमारा पानी बॉईल होने को तैयार है अभी। जब बॉईल हो जाएगा तब इसमें हम ये चीज़ें डाल देंगे। तो हमारा पानी उबल चुका है, इसके अंदर हम सारी चीज़ें डाल देंगे। और इसको हम पकने देंगे भी। इसको अच्छी तरह पकाना है। ध्यान रखना कि चाय इसका ये अच्छी तरह पक जाए। हमने 4 कप पानी डाला है, तो पक कर ये लगभग 3.5 कप के आसपास रहना चाहिए। तो आप इसकी फ्लेम जो है मीडियम टू हाई रखना, एकदम हाई मत करना कि इसकी अपना रखना छोड़ पाए। और इसमें अगर आपको लगता है कि आपके लिए अकॉर्डिंग मीठा कम है, तो आप इसमें और बतासे या फिर चीनी ऐड कर सकते हैं। ये मतलब बतासे अच्छे होते हैं गले के लिए। अगर नहीं है तो ये हम चीनी भी ऐड कर सकते हैं इसके ऊपर। ये ज़रूरी नहीं है हमें बतासे ही चाहिए, आप इसमें हम चीनी या फिर गुड़ इसका भी यूज़ कर सकते हैं आराम से। देख लें, हमने नींबू काट लिए हैं, इनके जो बीज हैं वो निकाल देंगे और इसको हम छोड़कर चाय में डाल देंगे। आप देख सकते हैं। देखिए हमारी चाय बन चुकी है लगभग। अब इसमें हम डालेंगे लेमन, अगर आपको खट्टापन कम लगता है, फिर आपको लगता है कि नींबू में से रस कम आया है, तो आप दूसरा 2 नींबू यूज़ कर सकते हैं।
मेरा जो नींबू था ये बड़ा था वाला, तो इसलिए मेरे एक ही काफ़ी रहेगा। इसे निचोड़ने के बाद हम इसको इसमें ही ऐड कर देंगे। फिर दूसरा नींबू ये भी ले लेंगे। इसको भी अच्छी तरह से पकने देंगे अपन। इसको अच्छी तरह पकाएंगे और फिर इसके बाद थोड़ा टाइम बाद इसे हम छान लेंगे। देखिए हमारी चाय बनकर तैयार हो गई है। हम इसको छान लेते हैं, सर्व कर लेते हैं। देखिए हमने फ्लेम ऑफ कर दिया। आप हमें कमेंट में ज़रूर बताइए कि आपको ये काढ़ा जो है कैसा लगा। आप ज़रूर पीजिए और बच्चों को पिलाइए, इससे बहुत जल्दी आराम मिलेगा आप सबको। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, आगे शेयरिंग जरूर कीजिए। अगर आप हमारे चैनल पर नए आएँ तो बिना सब्सक्राइब किए ना जाएँ और बेल आइकन दबाना ना भूलें। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई चैनल।